नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल रोजगार विद अनिकेत में। साथियों, जैसा कि आपको पता है 28 दिसंबर 2025 को आरआरबी एनटीपीसी की टाइपिंग टेस्ट होनी है। यहाँ पर रेलवे की तरफ से एडवाइजरी जारी हुई है, ऑफिशियल नोटिस यहाँ पर आ गया है। जो टाइपिंग टेस्ट में जो कैलकुलेशन की जाएगी वो कैसे की जाएगी, मतलब टाइपिंग टेस्ट का फॉर्मूला जारी हो गया है कि अगर आप कोई गलती करते हैं टाइपिंग में तो उसका कितना नंबर कटेगा और कैसे टाइपिंग है जो कंसीडर की जाएगी। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज इस वीडियो में और देखते हैं रेलवे की तरफ से क्या अपडेट आया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे आरआरबी की तरफ से यहाँ ऑफिशियल लेटर है CN 05/2024 आरआरबी एनटीपीसी की जो पोस्ट है उनके रिगार्डिंग है। यहाँ पर नोटिस ऑन कंप्यूटर बेस्ड टाइपिंग टेस्ट स्पेशल इंस्ट्रक्शन टू द कैंडिडेट, साफ साफ यहाँ पर लिखा हुआ है कि 28 दिसंबर को 2025 को होगा और कहाँ पर आपका एग्जाम होना है। इंटीमेशन स्लिप है जो लाइव कर दिया है, ऑलरेडी आपने लाइव कर दी गई है साइट पे, आप चेक कर सकते हो वहाँ पर। और बताया है कि जो कैंडिडेट हैं उनको इंग्लिश में 300 वर्ड और हिंदी में 250 वर्ड, यानी देखा जाए तो 10 मिनट के अंदर इंग्लिश में 300 वर्ड लिखने हैं और हिंदी में भी 250 वर्ड लिखने हैं। जो कुर्तीदेव और मंगल फॉन्ट है वो यूज करना है। दोस्तों आगे क्या बताया है, यहाँ पर जो एग्जाम होगी वह 3 पार्ट में होने वाली है। जो फर्स्ट पार्ट होने वाला है वो आपका प्रैक्टिस सेशन, मतलब एक तरीके से 12 मिनट का रहेगा। और जो सेकंड पार्ट रहना है उसमें आप जैसे आपने 12 मिनट कर लिया कि हाँ भाई मेरी कीबोर्ड ठीक है या खराब है, अपने सारे जो बटन है वो अच्छे से चल रहे हैं, और 30 सेकंड का आपको फिर 12 मिनट के बाद में टाइम मिल जाएगा। फिर आपको स्टार्ट हो जाएगा, आपके सामने 10 मिनट के जो लाइव है वो चालू हो जाएगा। फिर है अगला पॉइंट हमारा है जो है इंग्लिश में अगर आप करोगे तो 300 वर्ड लिखने पड़ेंगे और हिंदी में करोगे तो 250 वर्ड आपको लिखने पड़ेंगे। नेक्स्ट है कि फॉर्मूला आप टाइपिंग टेस्ट का जो इवोल्यूशन है वो कैसे होगा, इसका मतलब जो फॉर्मूला दिया है वो कितने नंबर कैसे आपके जुड़ेंगे। तो देखिए इसमें दो जो मिस्टेक है उसको 2 कैटेगरी में बांटा है। कितने कैटेगरी में? 2 कैटेगरी में। जो अगर मान लो फुल मिस्टेक और हाफ मिस्टेक, कितने कैटेगरी में? 2 कैटेगरी में। एक तो फुल मिस्टेक, अगर आपने पूरी स्पेलिंग की गलती लिख दी है तो वो तो फुल मिस्टेक में। और जैसे कोई शब्द है उसका, जैसे मेरा नाम अनिकेत है ANIKET, तो इसमें अगर ई की जगह आपने आई कर दिया तो वो आपकी हाफ मिस्टेक मानी जाएगी। तो अगर 5% से कम आपने कोई भी मिस्टेक करी है तो आपकी जो मिस्टेक्स हैं वो इग्नोर कर दी जाएगी, रेलवे की तरफ से ये इग्नोर कर दी जाएगी। देखिए आगे हमारे ये है फॉर्मूला है। इस फॉर्मूले में हम बताएंगे कि आपने जो पूरी टाइपिंग की है उसमें अगर 5% भी मिस्टेक हुई है तो उसकी गलती को इग्नोर कर दिया जाएगा। आगे देखते हैं हम नंबर ऑफ फुल मिस्टेक, मतलब जो फॉर्मूला दिखाया है नंबर ऑफ फुल मिस्टेक प्लस नंबर ऑफ हाफ मिस्टेक बाई 2, और जो है वो टोटल मिस्टेक्स आपके सामने आ जाएगी। ठीक है, नंबर ऑफ फुल मिस्टेक्स का मतलब कि आपने कोई स्पेलिंग गलती कर दी है वो यहाँ पर आ जाएगी। फिर हाफ मिस्टेक का मतलब मैंने बताया कि एक भी अगर आपके वर्ड में कोई भी स्पेलिंग गलती लिखती है वो उन दोनों को टोटल करके 2 का भाग देके फिर आप नंबर ऑफ 5 मिस्टेक माइनस 5%, अगर आपने कितनी मिस्टेक्स करी है उसमें से 5% आपकी जो गलतियां हुई है वो आपके माफ कर दी जाएगी, मतलब इग्नोर कर दी जाएगी, और उसमें आपके फाइनल काउंट ऑफ मिस्टेक्स आएगी। ठीक है, फिर हमारा छठा पॉइंट है वो क्या है, एग्जाम्पल के तौर पर एक दिया है, इसमें लिखा हुआ है द टाइपिंग स्पीड ऑफ द कैंडिडेट विल बी वर्कड आउट बाय द फॉलोइंग फॉर्मूला, मतलब इस फॉर्मूले ऐसे यूज करना है कि टाइपिंग स्पीड में नंबर ऑफ टोटल वर्ड्स कितने हैं, फिर फाइनल काउंट ऑफ मिस्टेक्स इनटू 10 बाय टाइम। जैसे मान लो एक एग्जांपल भी दिया हुआ है, इफ ए कैंडिडेट टाइप ए टोटल नंबर ऑफ 400 वर्ड्स, मतलब उसने 10 मिनट में 400 वर्ड लिख दिए तो कितने की स्पीड आई? 40 की। ठीक है, फिर उसने क्या किया है, 40 की स्पीड में से उसमें 400 माइनस 10 इंटू 10/2, ये आपने इसमें से अगर कैलकुलेशन करने के बाद आती है 30 वर्ड पर मिनट की। तो ये हमारा रेलवे की तरफ से ऑफिशियल नोटिस निकला है और
इसमें साफ साफ लिखा हुआ है कि इंग्लिश के लिए आपको 30 वर्ड पर मिनट चाहिए और हिंदी के लिए 25 वर्ड मिनट चाहिए। ठीक है, मान लो जैसे आपको टाइप करना है सीबीटी, ठीक है, जैसे मान लो आपने कुछ भी लिख दिया और उसमें टाइप करना है सीबीटी और आपने लिख दिया सीबीपी, ठीक है,